यहाँ पे मोटर निकालते हुए बहुत ही मेहनत लग रहे हैं। यहाँ पे काफी पाइप डाला हुआ है, देखिए काफी मेहनत लग रहे हैं। तो यहाँ पे रानी निकलती हुई, अब देखिए काफी पाइप है यहाँ पे। यहाँ स्टार्टर की काम हो रही है। बाकी आपको नया राजा दिखाते हैं, ये देखिए।